तो गाइज चेक करो, हमारे पास आईफोन 16 आया है। कंडीशन चेक करो, कंडीशन देखो, देखो कंडीशन, और मॉडल और चेक करा देते हैं। ये मॉडल चेक करो, ये आईफोन 16 है, इसकी कंडीशन देखो, ये बिल्कुल यहाँ से भी डैमेज है। देखो इसकी हालत देखो। अभी इसको बिल्कुल नया, वापसी जैसा नया आता वैसा का वैसा, किसी तरह का कोई मैसेज नहीं आएगा। कॉपी डिस्प्ले डालने की रिक्वायरमेंट है कस्टमर की, कॉपी डालेंगे और इसको बिल्कुल नया करके दिखाएंगे बुलबुल का बच्चा। आप चेक करना, कलर भी चेंज करना है तो अभी चेक करना आगे वीडियो में। इस तरह का कोई भी फ़ोन हो, 17 प्रो मैक्स तक कोई भी फ़ोन हो, बहुत ही रीजनेबल प्राइसों में ठीक करके देंगे। किसी तरह कोई मैसेज नहीं, मतलब बिल्कुल वैसे की वैसी फिटिंग, बिल्कुल प्रॉपरली, और बहुत ही ज़्यादा रीजनेबल प्राइसों में। दिल्ली भी नहीं कर पाएगा कोई, ऐसे प्राइसों में करके दे देंगे। तो विजिट करें। तो गाइज चेक करो, ये 16 आया था अपने पास और हमने एकदम प्रॉपरली बढ़िया फिटिंग, प्रॉपर सारा काम प्रॉपरली करके दिया है। तो हम आपको दिखाते हैं इसके अंदर किस चीज़ का मैसेज है। डुप्लीकेट डिस्प्ले डाली है, डुप्लीकेट बॉडी डाली है। तो अभी फिनिशिंग देखो आप, बिल्कुल ओरिजिनल जैसी कर दी है। कस्टमर के पास बजट नहीं था इसलिए ये डुप्लीकेट करी, और बहुत ही अच्छे प्राइस में, बहुत अच्छे प्राइस में। आप सोच भी नहीं सकते इतने अच्छे प्राइस में डक करके दिया है। देखो इसके अंदर इनक्लोजर का मैसेज है, क्योंकि ये फ़ोन अपना था दूसरे कलर का था, ब्लैक कलर का ही डालना पड़ा बॉडी से मैच करते हुए, इसलिए इस बटन का मैसेज आया हुआ है। ये भी हट जाएगा अगर हम इसको रीस्टार्ट एंड फिनिश रिपेयर करेंगे तो चेक करो 16। और इस तरह का कोई भी फ़ोन आपके पास डैमेज है, टूट गया है, कुछ भी XYZ प्रॉब्लम है, तो हर चीज़ का सोल्यूशन हमारे पास आईफोन का आप लेके आ सकते हैं। देव आई क्राफ्ट, पालिका बाज़ार, रोहतक, ये हमारा एड्रेस है। और कांटेक्ट करें किसी भाई को कोई भी दिक्कत परेशानी है तो। थैंक यू।